हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो आई होप आप लोग अच्छे हो। कोरोना वायरस जैसे कि आप लोगों को पता है बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। मैंने एक इसकी डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई है कि आप मास्क कैसे बना सकते हो। अगर आपको नहीं मिला है मास्क, अगर आप लोगों को वो वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि वो वीडियो मैंने इंस्टाग्राम के लिए बनाई थी। तो अगर आप लोग कहेंगे तो मैं उसको यूट्यूब पर भी ज़रूर डालूंगी। मैं यहाँ पर आज आपसे ऑल्टरनेटिव्स की बात करने वाली हूँ, क्योंकि नॉर्मली आप लोगों को पता है कि आपको क्या ध्यान रखना है, या जिसको भी प्रॉब्लम है, सांस की कोई भी प्रॉब्लम है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं इस्तेमाल, क्या क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगी, जिन्होंने भी जनता कर्फ्यू में पार्ट लिया था, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग काम किया है आप लोगों ने। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। जो लॉकडाउन लगा हुआ है उसमें जो लोग भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो लोग भी अपने घर में बैठे हैं फॉर द सेक ऑफ योर फैमिली, क्योंकि आप सिर्फ अपने आप को सेफ नहीं कर रहे हो, आप अपने घर वालों को भी सेफ कर रहे हो। नमस्ते हमारी प्रचलन में आ चुका है। अब सैनिटाइजर तो आपको मार्केट में इजीली मिल जाते हैं। ये स्मॉल स्मॉल से हैंड सैनिटाइजर्स होते हैं जो कि आपको इजीली मिल जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास अब सैनिटाइजर नहीं है तो आप क्या करेंगे। रबिंग एल्कोहल आपको बहुत ही इजीली मिल जाता है, और रबिंग एल्कोहल को अगर आप एलोवेरा जेल में मिक्स करते हैं, उसकी 4 से 5 ड्रॉप्स, तो वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करता है आपके हैंड सैनिटाइजर के रूप में। अगर आपके पास वो भी नहीं है या आप नहीं ले पा रहे हैं, तो उसके बाद जो ऑप्शन आता है वो आता है आफ्टरमैन शेविंग लोशन। ना शेव करने के बाद एक लोशन लगाते हैं, उसके अंदर जो अल्कोहल की मात्रा पाई जाती है वो कम होती है हैंड सैनिटाइजर से, बट उसके अंदर अल्कोहल होता है, तो वो हमारा एज अ हैंड सैनिटाइजर का काम भी कर सकता है। अब हम बात करते हैं घर की क्लीनिंग की। जब हम पोछा लगाते हैं या फिर मोपिंग करते हैं, हम उस टाइम पानी में कोई भी क्लीनर डालते हैं। फ्लोर क्लीनर काफ़ी सारी कंपनीज के अवेलेबल है, वो बहुत ही अच्छा वर्क करते हैं आपका, अगर आपने बहुत अच्छी कंपनी का लिया हुआ है। लेकिन अगर आपके पास वो नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं। आप लोगों के घर में, सबके घर में डिटॉल होगा ही नॉर्मली, जो बैंडेज के टाइम यूज़ किया जाता है। एक एक ढक्कन आप उसको डाल सकते हैं। अब हम बात करते हैं आपके फर्नीचर को, डोर्स को और बाकी सारी चीज़ों को आप कैसे क्लीन कर सकते हो। आपको क्या करना है, एक बॉटल में डालना है क्लीनर। तो ये आपको प्लेन लग रहा होगा, अभी मैं आपको इसको शेक करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हो फुल ऑफ दाग बने हुए हैं इसके अंदर। किचन का टेबल क्लीन करने के लिए क्लीनर्स आते हैं अलग से, वो क्लीनर था ये। मैंने उसको 2 ढक्कन इसमें डाला, पानी मिक्स किया, और मैं इसी क्लीनर को हर एक डोर पर, हर एक हैंडल्स पर, हमारे अलमीरा के हैंडल्स हो गए, फ्रिज का हैंडल हो गया, या फिर जितने भी स्विचेस हो गए, उन सब पर मैं इसे स्प्रे करती जा रही हूँ। या फिर आप इसको डिटॉल के साथ भी बना सकते हो। सेम वही जो डिटॉल आता है कांच की बोतल में, उसको आप डालें 1 ढक्कन और उसके अंदर पानी मिक्स करें। मुझे ब्रीथिंग की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि मुझे साइनस है, तो मैंने ये प्रोडक्ट ऑर्डर किया था। एलिन एक्सपोर्टर्स की तरफ से है ये ह्यूमिडिफायर। इसको यहाँ से चार्ज किया जाता है। ये चार्ज करते ही आपको यहाँ पे लाइट्स भी जलते हुए दिखते हैं अगर आप रात को जलाते हैं। अभी इसमें पानी भरा हुआ है क्योंकि मैं इसको रात को अपने पास रखकर जलाकर सोती हूँ। इस वीडियो में इसको इंक्लूड करूँ क्योंकि ये बहुत ही अच्छी चीज है। ह्यूमिडिफायर एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। मैजिक डायमंड ह्यूमिडिफायर इलेक्ट्रॉनिक डिफ्यूजर आप इसे कह सकते हैं। 2 वॉट का आता है। यह ml इसके अंदर आप पानी स्टोर कर सकते हैं, और स्प्रे कर देता है कम से कम 35 ml। सबसे पहले ये 3 घंटे के लिए करता है, उसके बाद 5 घंटे तक चलता रहता है। काफी साइज में आपको लाइट्स अवेलेबल है। ग्रीन का मैंने लगाया है यहाँ पर। ये पावर बटन आप मिल जाता है, और आप अगर इसके बैक साइड में देखें तो यहाँ पर आपको एक डायल मिलती है जिसको आप इस के लगा सकते हैं। ये ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ये डिफ्यूजर मिलता है, और उसके बाद कंटेनर मिलता है। एसेंशियल ऑयल नहीं डालते हैं इसके अंदर। पानी से मैं इसको फिल करूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर इसको बंद कर दूंगी। अब यहाँ पर मैंने लाइट ऑफ कर दिया, ये सिर्फ कैमरे की लाइट ऑन है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर केबल इसकी अटैच कर दी है। यहाँ पर मैंने इसको ऑन किया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से काम स्टार्ट कर देता है ये। पर आप देख सकते हैं अब आप इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर लाइट्स जो काफी सारे तरीकों से काम करता है। अब यहाँ पर मैंने लाइट ऑफ कर दी है ताकि आपको कलर्स दिखाई दे। बहुत सारे रिव्यूज चेक करे, उसके बाद मुझे ये पसंद आया तो मैंने इसको मंगवाया था। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, आप लोगों को अपने हैंड्स को सैनिटाइज रखना है। बिल्कुल ये नहीं कि साफ दिख रहे हैं तो साफ है, नहीं। अब अपने लिए नहीं, अपनी फैमिली के लिए भी फाइट करनी है। आप लोगों को इस चीज को ध्यान में रखकर काम करने हैं, क्योंकि हम लोग कभी कभी अपने लिए लेजी हो जाते हैं, पर हम अपनी फैमिली के लिए लेजी नहीं हो सकते। खाने पीने में आप लोगों को अपने इम्यून सिस्टम को बना कर रखना है। आप लोगों को बहुत सारी सिट्रिक एसिड वाली चीजें लेनी है, विटामिन सी वाली चीजें लेनी है। नींबू पानी आप लोग पी सकते हो बहुत ज्यादा, थोड़ा सा उसको खट्टा बनाकर, ताकि आपकी बॉडी में बहुत ज्यादा विटामिन सी की मात्रा जाए।
पानी आपको बहुत ज़्यादा पीना है, हाइड्रेटेड रहना है। अदरक और हल्दी हमारे ऐसी दो चीज़ें हैं जो कि पुराने समय से चली आ रही है। जिंजर का आप लोगों को पता है ऐसा काम होता है, वो बहुत सारे हमारे इंडाइजेशन को ठीक करता है, हमारे स्टमक की जितनी भी प्रॉब्लम्स है, हमारे लिवर की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है। सो आप लोगों को क्या करना है, रात को स्पेशली क्या करना है, जो मैं चीज़ यूज़ करती हूँ मैं आप लोगों के साथ वही शेयर करूंगी। आप लोगों को लेना है 1 गिलास पानी, अदरक लेना है, थोड़ा सा आपको कूटना है, उसको उसके अंदर डालना है, थोड़ी सी हल्दी लेनी है, उसको उसके अंदर डालना है और उसको बॉईल करना है अच्छे तरीके से जब तक वो हाफ ना रह जाए। फिर आपको 1 गिलास लेना है या कप आप अगर लेना चाहते हैं, उसके अंदर आपको 1 पिंच सेंधा नमक होता है या काला नमक आपके पास है वो आप ले सकते हैं, 1 पिंच लेकर आपको उसके अंदर डालना है और फिर आपको ऊपर से स्ट्रेन करनी है वो चाय जो आपकी बन गई है। अब आपको उसको धीरे धीरे ठंडा होने के बाद सिप सिप करके पीना है, लेकिन बिल्कुल ठंडा ना होने दे, थोड़ा सा गर्म ही पिए। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग चीज़ है आपकी इम्यूनिटी के लिए, आपकी पूरी बॉडी के लिए। रात को ले। और अगर मैं एक चीज़ की और बात करूँ तो कच्ची सब्जियां या सैलेड वगैरह ना लें, क्योंकि आप लोगों को पता है कितना भी आप धो लो रगड़ लो वायरस नहीं जाएगा। बॉईल करी हुई चीजें ही खाएं, नॉर्मली कुछ भी ना खाएं। नहाने के तुरंत बाद बॉडी लोशन लगाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपकी जो बॉडी है उसके ऊपर एक लेयर बन जाए। आप एक लेयर बनाकर रखें, चाहे आप ऑयल लगाएं, नारियल का तेल लगा सकते हैं। ये चीजें कैसी है जिसमें हम सबको मिलकर काम करना है, हम सबको मिलकर सबकी सेफ्टी का ध्यान रखना है। जितना आप घर में रहेंगे आप उतना सेफ रहेंगे, दूसरों के लिए भी फायदा है, आपके खुद के लिए भी फायदा है, आपकी फैमिली के लिए भी फायदा। अननेसेसरी किसी भी चीज के लिए बाहर ना जाएं, कोई भी छोटा मोटा सामान हो बिल्कुल बाहर ना निकले जब तक आपके पास पूरी एक प्रॉपर लिस्ट ना हो कि हाँ इतनी चीजें खत्म हो गई है या नहीं है। कोशिश ये करें अंदर ही रहें, क्योंकि अगर आप एक बार बाहर निकलेंगे तो आप इन्फेक्टेड एरिया से घिरे हुए हैं। क्योंकि हम लोग घर में हैं, हम लोग सेफ हैं, हम लोग सैनिटाइज करके रखते हैं, अपने आप को साफ रखते हैं। बाहर की हवा बहुत खराब हो चुकी है इस टाइम पे, सो इस चीज का भी ध्यान रखेंगे। आप सोशली एक्टिव रहें, कोई भी गलत चीज एज अ र्यूमर ना फैलाएं, जितना हो सके दूसरों की मदद करें, दूसरों को सही गाइडलाइंस दें, हेल्प करें, बस आप यही कर सकते। सो थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। अपना ध्यान रखें, पूरे इंडिया का ध्यान रखें। नमस्ते।